इस तरह वाइट फूल लगते हैं। और एक ये है चाइना फूल, उन्होंने बोला ये चाइना फूल है। अब इसमें कुछ कीड़े लगे हैं, ये नर्सरी वाले से लिया है हमने। हमारे यहाँ इधर ना नर्सरी वाले गली में भी आते हैं। खैर वो पौधे तो ज़्यादातर बेकार ही लेकर आते, लेकिन बहरहाल अल्लाह मालिक है, अल्लाह बहुत बड़ा है, इंशाल्लाह ये चलते ही रहेंगे। ये देखें, मुझे लगा कि यहाँ सही लगेगा, इसको मैंने यहाँ रख दिया। ये देखें, ये नींबू के पौधे के लिए मैंने ये जगह सेलेक्ट की है। कि ये यहाँ पर सही रहेगा। ये देखें, पहले भी एक नींबू का पौधा है, अब मैंने ये एक और लिया है। देखते हैं, अब अगर इसकी जड़ नहीं काटी हुई हुई तो ये सही चलता रहेगा, नहीं तो मैं इसको फिर और बड़े गमले में ट्रांसफ़र करूँगी। इंशाल्लाह ये चलता रहेगा। हमारे